नमस्कार। अगर बार बार आपको खांसी परेशान कर रही है तो आप नोट कर लीजिए। मधुयष्टि चूर्ण 3 ग्राम, गोदंती भस्म 500 मिलीग्राम, कपकेतु रस 125 मिलीग्राम एक मात्रा में मिलाओ और दिन में 3 बार शहद के साथ सेवन कीजिए। एक गोली और नोट कीजिए, चंद्रामृत रस एक गोली सुबह शाम गुनगुने जल के साथ सेवन करना है। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आ रहा है। अगर ऐसी और जानकारियाँ चाहते हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।